नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आज के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। क्या आपके बच्चों में सर्दी, जुकाम, खांसी या फिर जकड़न से संबंधित अगर समस्या है तो आप इस डोलोकोल डीएस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन है जो कि 3 प्रकार की दवाओं से मेडिसिन से मिलकर के इस सिरप को बनाया गया है। तो सबसे पहले इसमें नज़र डालते हैं तो इसमें दिया गया है पैरासीटामोल, फिनालेफ्रिन दिया गया है और साथ ही सीपीएम क्लोरफेनेमाइन। तो इन 3 दवाओं के मिश्रण से ये सिरप बनी हुई है। ये छोटे बच्चों में दी जाने वाली सबसे अच्छी सिरप है। ये सर्दी, जुकाम, फ्लू के लक्षणों से राहत देता है। साथ ही अगर बच्चों में कफ की प्रॉब्लम है, खांसी की प्रॉब्लम आ रही है तो ये क्या करता है कि ये कफ को पतला करके उस कफ को बाहर निकाल देता है और साथ ही जिससे कि बच्चों में खांसी की समस्या जो रहती है वो दूर हो जाती है। और इसके अलावा अगर बच्चों में मांसपेशियों में ऐंठन हो रही है, बुखार है, सिर दर्द है, तो इस प्रकार की अगर दिक्कत है तो उसमें इस सिरप को दिया जा सकता है। इसके अलावा या फिर सर्दी के लक्षण जैसे कि आँखों से पानी आना, नाक में खुजली होना या फिर नाक बहना, साथ ही खांसी आना, तो इस प्रकार की अगर दिक्कत है या फिर श्वसन क्रिया में दिक्कत होना, जैसे सांस लेने में दिक्कत हो रही है, खड़र खड़र की आवाज़ आ रही है, तो इस प्रकार की अगर दिक्कत है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल बच्चों में करा सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि ये किस कंपनी का। तो ये माइक्रो कंपनी का बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। डोलोकोल डीएस काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है, आसानी से आपको आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर से प्रोवाइड होने वाला प्रोडक्ट है। तो ये 73 रुपीज़ में, 73 रुपये में आपको आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर से प्रोवाइड हो जाएगा। चाहे तो इसको आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। आप सबसे अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो ये इस टाइप से ये पैकिंग निकलती है 60 ml की। तो 60 ml का पैक रहता है और टेस्ट में मीठा होता है तो बच्चे इसको आसानी से पी लेते हैं। अब बात करते हैं कि किस प्रकार से और कौन कौन इसका इस्तेमाल कर सकता है। तो ये 2 साल से ऊपर के बच्चों में दिया जाने वाला सिरप है। तो 2 साल से ऊपर के जो बच्चे हैं उनमें ये सिरप आप दे सकते हैं। साथ ही डोज के लिए आप अपने डॉक्टर्स की सलाह ले लें, तो उसके बाद में ही इसका सेवन कराएं। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट की। तो साइड इफ़ेक्ट में क्या रहता है कि इस सिरप को इस्तेमाल कराने के बाद में बच्चों में नींद आ सकती है और नींद के साथ साथ मितली की प्रॉब्लम हो सकती है, उल्टी की प्रॉब्लम हो सकती है, इस प्रकार की दिक्कत हो सकती है, प्राय होती नहीं है। तो डोज का विशेष ध्यान रखें और थोड़ी सर्दी सर्दी वाली जो चीज़ें रहती हैं उनसे थोड़ा बचा के रखें। चावल वगैरह का सेवन ना कराएं, ना दें। तो दोस्तों यही था आज का हमारा वीडियो। मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है या फिर मेरी जानकारी आपको हेल्पफुल लगी है तो आप इस वीडियो को आगे भी शेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।